أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم صل على محمد. سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور وله الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا ابي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد أسمع على فقيه الدين من أردين وحجته على العالمين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم من تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. والأعمال الدائمة على أعدائهم أجمعين من يوم ظلمهم وعداوتهم إلى يوم الدين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون صدق اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. آج کی ہماری گفتگو جو آئی ہوئی زندگی یا آسان الفاظ میں کہا جائے تو فیملی لائف کے بعد سے قرار پائی اور ظاہر کے اس حوالے سے چند گزارشات جو آپ کے سامنے میں پیش کرنا چاہوں گا اس موضوع سے متعلقہ تھا. میری کوشش یہ ہوگی کہ اسے لمحہ بہ لمحہ اور اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ کے سامنے درجہ بدرجہ پیش کیا جائے تاکہ ایک بات جو میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں اچھے طریقے سے واضح ہو سکے. ایک مرتبہ پھر بابا سے بلند ضرور پڑے محمد وعلی اللہ صلی اللہ محمد. سب سے پہلی بات اور یہاں سے بات کا آغاز کروں گا کہ خاندانی نظام اور خاندانی زندگی جو انسان کے لیے پروردگار عالم ہے حیات کی ترقی اور اس حیات کی بہتری کے لیے پرارتی ہے. یہ زندگی کہ جس کے بارے میں خدا مد خدا کے ارشاد فرماتا ہے سورہ عنکبوت کی 64ویں آیت کا آخری حصہ جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کیا اس آیت مبارکہ کے حصے میں پروردگار کہتا ہے وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ کہ اگر یہ لوگ جانتے تو آخرت کی زندگی ہمیشہ رہنے والی اور باقی زندگی. پروردگار عالم آخرت کی زندگی کو زیادہ امپورٹنس دیتا نفقہ امپورٹنس بلکہ ہر مسلمان کے دین کا بنیادی ترین حصہ یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ دنیا کی زندگی مختصر ہے اس کے بعد آنے والی زندگی ایک دائمی زندگی ایک ایسی زندگی ہے کہ جس کا کوئی حد جس کی کوئی انتہا جس کا کوئی اینڈ پوائنٹ طے نہیں ہے. جب تک خدا چاہے اس وقت تک انسان کو خالدونا یا خالدینا جو لفظ خدا نے قرآن کریم میں استعمال کیے ہیں اس طرح کی زندگی دے گا. اب سوال یہ ہے کہ ہم نے بات کرتے ہیں کہ ہم اپنی انفرادی زندگی ہے یعنی میری پرسنل لائف ہے ایک میری وہ لائف ہے کہ جس کے اندر میں ایک خاندان کے ساتھ وابستہ ہوں ایک گھر کے اندر رہتا ہوں. تو اب اس گھر کے اعتبار سے مختلف پروردگار عالم کی نعمتیں ہیں کہ جن کو خداوند متعال نے اس خاندانی نظام کے اعتبار سے فیملی لائف کے اعتبار سے امپورٹنس قرار دیا. وہ کیا چیز ہے ان میں سے میں ظاہر ہے کہ موضوع بہت طویل ہے اور ظاہر ہے کہ مجھے میرے پاس 35-40 منٹ ہے. اس 35-40 منٹ کے اندر میری کوشش یہ ہوگی کہ
इस मौजू के हवाले से कार और पेश कर सकूँ क्या, ताकि जहन में खाका वाजे हो सके कि इस्लाम किस निजाम जिंदगी को जानता है, वो निजाम जिंदगी किन चीजों पर पेश करता। तो मेरी गुजारिश आपके सामने ये होगी, मतलब अपने सवाल हुआ है सबसे पहली बात कि इंसान जब दुनिया में आता है तो दुनिया में आने के बाद उसका जो रिश्ता है उसके अपने सगे माँ बाप के साथ, सबसे पहले खुदा की ये दो नेमतें हैं कि जो इसे दुनिया में लाने या वजूद देने का बाइस बन गई। अब तो परवरदिगार इस दुनिया में आने का बाइस दो शख्सियतों को, दो जबात को करार देता है, तो इन दो जबात को इंसान की जिंदगी का एक ऐसा हिस्सा बना दिया कि ये बच्चा पलेगा, पढ़ेगा, खाएगा, पिएगा, तालीम हासिल करेगा, अपनी जिंदगी के ये तमाम दिन जब तक अपनी जिंदगी में मुस्तकिल नहीं हो जाता उस वक्त तक गुजारेगा। तो इंसान की नेचर क्या, नेचर यही है, हम जाहिर है कि किसी स्पेसिफिक जगह की बात नहीं करें, कराची में ऐसा होता और कहते हैं कोई कहते मिसाल के तौर पर अफ्रीका में ऐसा होता, कोई कहते हैं अफ्रीका में ऐसा होता है, हर जगह इंसान की फितरत यही है, इंसान का तरीका है जो नशोनुमा है वो यही है, बच्चा पैदा हुआ चाहे गाँव में गरीब का बच्चा हो चाहे बहन में बादशाह का बच्चा हो, पैदा होगा तो माँ बाप के जरिए से वजूद में आता और यही माँ बाप उसके परवरिश करने के जिम्मेदार भी करार पाते हैं और उनके साथ इसका एक दिली ताल्लुक भी परवरदिगार ने करार दिया और इसी दिली ताल्लुक की बुनियाद पर उसकी जिंदगी बढ़ती रहती आगे। फर्क इससे पड़ता कि बाप के पास पैसा है या पैसा नहीं, माँ के पास कोई चीज है या कोई चीज नहीं, चाहे और अच्छा ये जो चीज मैं आपके सामने बयान कर रहा हूँ इसको इस्लाम के लिए रिस्पेक्ट दिए ये हम बात कर रहे थे कि इंसान की जिंदगी से वालिदैन की वाबस्तगी, तो रिस्पेक्ट दिए इस्लाम ने इस बात को और चंद चीजों से मुतल्लिका पांचवा इमाम मोहम्मद बाकर गौरतलब है कि इंसान की अपनी मेंटालिटी क्या होनी चाहिए, ग्रोथ कैसी होनी चाहिए, इंसान का अपना सोच और जहन कैसा होना। बादशाह इमाम फरमाते हैं कि तीन चीजें ऐसी हैं कि जिसके अंदर फर्क नहीं है, हुक्म सबके लिए सेम रहता है। पहली चीज जिक्र की गई अमानत, अमानत जो ली आपने तो ये हक भी है अमानत का खयानत आप नहीं कर सकते, ये वो उसूल है कि जो धारे के धरे है समय मिले। दूसरी चीज फरमाया गया दूसरी सिफत के जिसने किसी चीज है वादा किया है तो फिर पूरा करो या फिर वादा ही ना करो, ये वादा करके पलट जाना और फिर बाद में ऐसी बातें करना कि भाई वो तो ऐसा था उसने वो कर दिया था और उसने फला मिसाल के वो तो इतना गुनहगार आदमी है, वो तो फासिक आदमी है, वो तो काफिर हो गया था, वो फला हो गया था, ये नहीं होता। वादा किया है पसंद करता है दीन के इस वादे को पूरा किया जाए। तीसरी चीज पांचवे माँ फरमाते हैं वालिदैन, वालिदैन के साथ जो नेकी का हुक्म है उसके अंदर माफी नहीं है, ये कहकर क्या नहीं छोड़ेगी कि मेरे वालिदैन तो काफिर हो गए या उस जमाने में जो मसाइल थे कि मेरे वालिदैन तो दुश्मन बैठ गए या मेरे वालिदैन अभी बेटा इस्लाम लाए या वालिदैन इस्लाम लाए कि मुशरिक हैं, ये नहीं चले। दीन ने पसंद किया इस बात को कि वालिदैन चाहे कैसे ही होंगे तो तुम्हारे लिए तुम्हारे वालिदैन हैं, उनकी उनके साथ नेकी का बर्ताव करना ये तुम्हारी जिम्मेदारी है, उनकी रिस्पेक्ट तुम्हारे लिए अहम है। वो मामला कि उसके साथ दीगर माशरे वाले क्या सुलूक करते हैं ये माशरे वालों का काम, ये दूसरों का मसला है। खुद औलाद का मसला यह है कि वो अपने वालिदैन के साथ क्या करेगी, वो नेकी करेगी। तो ये तीन चीजें और मैं गुफ्तगू का आगाज ये जो मैंने हदीस पेश की है जाहिर है इससे मैं आगे अपनी बात को आगे बढ़ाना चाह रहा हूँ। तीन चीजें जहन में रहें, वादा, अमानत और वालिदैन। इस्लाम कहता है कॉम्प्रोमाइज नहीं है इसके अंदर, चाहे जो जैसा भी किया है वादा पूरा करोगे, अमानत लिए वापस करोगे और वालिदैन जैसे भी हो तो उनके साथ देखी का बर्ताव करोगे।
सकीन ने तो यही सिखाया। अब सवाल यह है कि इंसान की अपनी जिंदगी का मोटिव है क्या? मैंने आयत मुबारक जहां से कलाम शुरू हुआ था बीच में डिस्टर्ब से जाते रहे, अब व्यास में बाकायदा इन तमाम चीजों को जोड़कर बात शुरू कर रहा हूं। आयत मुबारक का हिस्सा मैंने पेश किया सूरह अनफाल की 64 की आयत। परवर दिगार कहता है वही दार अल आखिरत अल लजी अल हैवान, वो आखिरत का जो घर वो हमेशा रहने की जगह, वही असल जिंदगी। लव का तो याद रखें, अगर इन समझते फिर जानते दिमाग में आता तो महसूस करते कि क्या है ये जो परवरदिगार कह रहा है कि जहन इंसान का ये सोचे, जाहिर के परवरदिगार कह रहा है लव काम की आग लगती है, अगर इनके हित में होती है बात तो इनके फैसले बदल जाते हैं। फैसले कैसे बदल जाते हैं? फैसले ऐसे बदल जाते हैं, अब मिसालें मैं आपके सामने पेश करूंगा ताकि बात आसान हो जाए। इसलिए कि ये दुनिया के हर इंसान का मसला है, बच्चा है, बड़ा है, जवान है, बूढ़ा है, हर एक इंसान का मसला है। और इसी वजह से बहुत सारे मसाइल जन्म ले रहे होते हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स इस वजह से पैदा हो गए होते हैं। तो मैं उस बेसिक चीज को बातें करना चाहता हूँ ताकि एक बात खुले, हम अपने जहन में एक बात समझ सकें कि हमें दूसरों के साथ प्रॉब्लम कहाँ पे आ रही है, हमें अपनी औलाद के साथ प्रॉब्लम कहाँ पर है, हमें अपने वालदैन के साथ मुश्किल कहाँ पे आ रही है, हमें अपनी जौजा के साथ मुश्किल कहाँ पे आ रही है, हमें अपने औलाद के साथ क्या मुश्किल है, ये सब चीजें हमें समझ में आए। परवरदिगार कह रहा है जिंदगी का उसूल यह है कि तुम आखिरत को इंपॉर्टेंस दो, वही असल जिंदगी है, वही हमेशा रहने की जगह है। अब इस दुनिया के अंदर आम तौर पर इंसान के मिजाज के अंदर दो तीन मिजाज ज्यादा नजर आते हैं, उन मिजाजों की मैं बात कर रहा हूं ताकि बात वाजे हो। मिसाल के तौर पर मसलन बाहर लोग आपको ऐसे नजर आएंगे कि जो जिनका हम लोग हम है ही दुनिया, जिनका जिनकी सारी सोच, जिनके सारे फैसले, जिनके सारे यानी कुछ भी कहते हैं, कुछ भी करते हैं, कुछ भी उनके साथ हो जाए, उनको करना वही है जो उनका ये वाला दिमाग है, वो क्या उनके जहन में है दुनिया, मुझे तो ये चाहिए। अब उस चीज के पीछे अब क्या चाहिए, फर्स्ट पहले दुनिया, दुनिया के अंदर हर चीज आ जाती है कि जो भी इंसान दुनिया की इन तमाम चीजों के बारे में परवरदिगार ने एक आयत मुबारक है, मैं उसका हवाला आपके साथ में पेश करूं ताकि और बात वाज़ह हो सके। एक मतलब सलावत पढ़ें दुनिया क्या, तो मैं नहीं चाह रहा कि अपने अल्फाज में बयान करूं, आयत का तर्जुमा आपके सामने पेश कर देता हूं ताकि बात खुद वाज़ह हो। आपके पास रखते हो तो मैं अपना जाके दोबारा देख सकती हूँ। सूरह आले इमरान इब्तदाई सूरतों में से 14वीं आयत 14 का है, परवरदिगार कहता है कुल, बल्कि नहीं इंसान के लिए शहवतें यानी लज्जतें, उसको बड़ा खूबसूरत बना दिया गया। लज्जतें क्या हैं, शहवतें क्या हैं, यानी इंसान के डिजायर्स, मैं मुझे अच्छा लग रहा है, मुझे पसंद है, मुझे इसमें मजा आता है, ये तमाम चीजें जिसके लिए इस्तेमाल करें, पैसे के लिए इस्तेमाल कर रहा है वो भी होगा, चीज के लिए इस्तेमाल कर रहा है वो भी होगा, जगह के लिए इस्तेमाल कर रहा है वो भी होगा, इंसान के लिए इस्तेमाल कर रहा है वो भी होगा, कोई और चीज भी आती है वो भी इसके अंदर शामिल है। और खुदा ने इस तरह से बयान किया मेरा निशा है, सबसे पहली चीज औरत खवातीन, इंसान के लिए खवातीन एक लज्जत का बाइस या एक शहवत का बाइस करार दी गई, यानी इंसान की जिंदगी में ये हिस्सा है दुनिया के अतबार से जो खुदा की नेमत मौजूद है कि जो इंसान की जिंदगी की जरूरत को पूरी करने के लिए खुदा ने सही तरीका हलाल तरीका क्या रखा, निकाह, तो मर्द औरत का मिलाप रखा जिसको कुरान की दीगर आगे बयान करके, और क्या चीजें वल बनी बेटे, और इंसान के लिए दुनिया के अंदर औलाद खासतौर पर बेटे का महसूस है, मेरा बेटा मेरा बेटा मेरा बेटा, तो औलाद है, वल कनातीर मुकद्दरते, और जमा शुदा खजाने, किस चीज के खजाने, किसी की तिजोरी में सोना पड़ा हुआ, किसी की तिजोरी में डॉलर पड़ा हुआ, किसी की तिजोरी में मिसाल के तौर पर कोई चीज और पड़ी हुई जो उसको अच्छी लगती, जो उसको कीमती लगती, जो उसके तौर पर, यहां मिसाल दी है एक जनरेट कह सकते हैं इसको,
के परवरदिगार अलग पूजा माने के कारण चीज क्या थी सोना चांदी फिर हम लेना फरमाए मेरा बहुत लेवल से तो थे जो सोने और चांदी के खजाने दुनिया के अंदर तो बहुत अच्छे लगते हैं ये पसंद आते हैं ये उनको खूबसूरत लगते हैं इनकी नजर तुम्हें महसूस करती है बल खैर मुसब्बत और वो घोड़े सवारियां वो जमाने की बेहतरीन सवारी घोड़ा थी मुसब्बा यानी निशान वाले घोड़े निशान वाले आमतौर पर मुफसिर ने लिखा कि निशान वाले इसलिए जिक्र किया गया कि जो नस्ल वाले जो असल अच्छी नस्ल वाले महंगे घोड़े होते थे उसके ऊपर निशान लगा देते तो वो निशान वाले यानी महंगी नस्ल के अच्छे महंगे प्रीशियस सवारियां घोड़े फरमाया वो वल अनाम और चौपाय मेरे पास इतना सरमाया इतने गाय इतने बैने इतना मिसाकी पर भैंसे इतना गरीबड़ इतना बकरियां इतना ये तो ये सब इंसान के पास वल खर्फ खेतियां जमीन है बरात है इंसान के पास ये सारी चीजें क्या है ये दुनिया की वो नेमतें हैं कि जो खुदा ने बता के अता की हैं अच्छा ये अता की है दुनिया में भेजी है खल्क की है इंसान के लिए लगाई है इंसान के दिल में उसकी तमन्ना डाली है तो सब कुछ कैसी है इंसान रहे देखता रहे घूमता रहे जलता रहे कुछ ले भी ना क्या इसके लिए खुदा ने पैदा किया क्या इसके लिए इसलिए ये ध्यान रखा है इंसान के लिए आसमाइश नहीं मुफस्सिर ने लिखा कि बात यह है कि ये अच्छी खूबसूरत लज्जत आमेज चीजें रखी है खुदा ने और ये इंसान के लिए रखी है लेकिन मसला एक है वो मसला मिसाल आमतौर पर जो मुफस्सिरीन ने लिखी है कोई मिसाल आपके सामने पेश करता ताकि बात जल्दी से मुकम्मल हो जाए दुनिया के साथ इंसान का मामला कश्ती वाला कश्ती पानी के ऊपर है तो आप उसके अंदर बैठ के सफर करें अगर पानी कश्ती के अंदर है तो वो डूबना तो यही मिसाल है दुनिया की जितनी भी दौलत जितना भी माल जितनी भी सवारियां जितने भी सोना और चांदी जितने भी मिसाल के तौर पर जरा खेत खलिहान जितनी भी ऐसी चीजें ये तमाम चीजें इंसान के लिए रास्ता फराहम करती हैं इंसान के सुकून के लिए करार दी गई इंसान के लिए आराम के सफर करार दिए गए ताकि वो इंसान खुदा की इताअत में आगे बढ़े अगर बात यह है खुदा ने कहा हलाल तरीके से जितना हासिल करना करो कोई मसला नहीं लेकिन अगर यहां पर मसला आया कि तुमने इसको हराम तरीके से और इसी को अपना मोटिव बना दिया मुझे तो ये चाहिए कहीं से भी मिले मुझे फलां गाड़ी खरीदनी है कैसे भी हो सूद पे देना पड़े तो चोरी करनी पड़े तो किसी का जीना पड़े तो विरासत का जीना पड़े तो कुछ भी करना पड़े तो गाड़ी नहीं मिले हो रहा है माशरे के अंदर अब ये चीज ये वो हो गई कि आपने कश्ती के अंदर पानी हो गई आपने उस चीज के अंदर वो चीज डाल दी जिसको खुदा ने पसंद नहीं किया अब परवरदिगार से पसंद नहीं करता आपकी कश्ती डूबेगी कश्ती बुरी नहीं थी ना पानी बुरा था आपने तरकीब उलट दी आपने सीक्वेंस खराब कर दिया उसका कश्ती को खाली रखना था उसमें आपने बैठना था और उसे पानी के ऊपर रखना था ताकि पक्का कश्ती सफर कर सके आपने किया क्या पानी को कश्ती के अंदर डाल दिया आप कह रहे मेरी कश्ती तेरी कश्ती तेरी कश्ती नहीं चलना बचेगी ना चलेगी यही काम इंसान के साथ है अब हकायत का अख्ताम क्या है दादी का बताओ हयात दुनिया ये क्या है ये सारा का सारा तो इंसान की दुनिया का माल है ये सारा दुनिया की जिंदगी के लिए सारा माल है फिर वल्लाहु इन्नहु हुस्नुल मआब और सबसे बेहतरीन अंजाम वो है अल्लाह के पास यहाँ पे बात बात हो गई मैं इससे ज्यादा ही रुक रहा है यहाँ पे और अपने मौजू की तरफ कनेक्ट करूँ मैंने मिसाल की आयत बुखारी का इसलिए पेश की थी ताकि दुनिया की ये नेमतें आपके समझ में आए थे कुरान ने एक भी कई मकामों पे बयान किया और जो आखिरत की बात है उसके बारे में बात मुख्तलिफ का ये कहना है जो कि तफसीर के अंदर मैंने जुमला पढ़ा था कुरान मजीद की 1700 के करीब आयतें हैं कि जो आखिरत की हयात के बारे में बात करती है कुरान की 1700 के करीब आयतें जो आखिरत की जिंदगी से मुताबिक बात करती है ये बड़ा हिस्सा है कुरान का कि जो उस जिंदगी से मुताबिक बयान करता है और ये किताब का ऐसी बात है हमारी हिदायत वाली किताब है ये किताब को है जिस पर हमारा ईमान है ये किताब को है कि जिसको हम मंशूर समझते हैं ये किताब को है जिस पर हम अमल करना वाजिब समझते हैं अपने आप हर मुसलमान की यही सोच है लेकिन सवाल ये वो क्या प्रैक्टिकली क्या होना जो इख्तलाफात नजर आते हैं जो मसाइल नजर आते हैं
मैं स्पेसिफिकली किसी बात पे बात नहीं कर रहा, अभी हम उस बुनियाद पे बात कर रहे हैं कि इस दुनिया के अंदर जिंदगी गुजारते हुए जो हमारा खानदानी निजाम खुदा ने खल फरमाया कि बच्चा पैदा हुआ माँ बाप का रिश्ता, बड़ा हुआ शादी हुई जोजा का रिश्ता, उसकी औलाद हुई तो उसकी औलाद का रिश्ता, पूरा खानदान बढ़ता चला जाता। अब चाहे साथ रहे यानी अम्मा बाबा के साथ उनकी जिंदगी गुजारे, अलग अपनी फैमिली के साथ जिंदगी गुजारे, रहेगा यही मामला, रहेगा यही मामला उसके अपने भाई बहन उसके रिश्ते में जो खुदा ने बनाए हैं वो सदा जिंदगी रिश्ता रहेगा, जो उसके पास होगा माँ बाप है वो माँ बाप का रिश्ता मिलेगा रहेगा, खत्म नहीं होने वाला। परवरदिगार कह रहा है कि इस जिंदगी को कैसे गुजारूंगा, इस जिंदगी को एंजॉय कैसे करूं, दो ही तरीके, या तो मैं एंजॉय करूंगा इस जिंदगी को या मैं तकलीफ में रहूंगा। बहुत सारे अफराद होते हैं बिजनेस करते हैं एंजॉय करते हैं, जॉब करते हैं इसको एंजॉय करते हैं, पांच लोगों के लिए जरा सा काम तकलीफ का बायस होता है, जरा सी चीज उसके लिए मुसलसल अजियत का बायस होती है। फर्क कहां पर आता है, फर्क यहां पर आता है कि उसकी सोच क्या है, सोच क्या है उसका। अगर सोच, मैंने इस बात के लिए शुरू किया था ये गुफ्तगू का आगाज इसलिए किया था कि तीन किस्म की सोचें पाई जाती हैं, बेसिकली दो, एक तब अपने नजर है मुझे तो सिर्फ दुनिया चाहिए, मसलन ये सारी नियमतें अब किसी के पास नहीं है, मिसाल के तौर पर किसी गरीब घराने में कोई पैदा हुआ, अब उसको शौक हुआ कि मुझे गाड़ी चाहिए, मुझे फला घर चाहिए, मुझे फला चीज चाहिए, अब वो तर्क है पूरी जिंदगी लगा दिया मुझे तो यही चाहिए, कहीं से जो भी मिले मिले मिले, उसकी जिंदगी का मोटो ये है। अच्छा जो ये कब हासिल होगा, ये आसान है इस नॉर्मल नेचुरल लाइफ के अंदर, ये आसान है तो कोई इतनी बड़ी प्रॉपर्टी को वो अकेले कोशिश करता रहे करता रहे करता रहे और ये बन जाएगी, जल्दी से अचीवमेंट हो जाता है, आमतौर पर जल्दी अचीवमेंट वाली चीज है नहीं, गाड़ी फौरन हासिल होने वाली चीज है नहीं, जो गरीब है पहले पैसा जमा करेगा फिर सारे काम करेगा फिर तमाम चीजें होंगी, टाइम लगेगा। अच्छा कब मिलेगी उसको, एवरेज लाइफ कम से कम जवानी के बाद, नौजवानी के तो कम से कम बाद, अब ये जो नौजवानी के बाद किसके बना रही है, जब तक ये जो जिंदगी गुजार रहा है किस सोच में गुजार रहा है, ये पूरी जवानी जाया कर देगा पूरी नौजवानी लगा देगा किसके लिए, मुझे वो चाहिए। बुरा नहीं था अगर इसकी सोच सिर्फ इसे हासिल करना अपनी आसाइश के लिए होता तो भी बेहतर था, उसने अपना मकसद बना लिया कि मुझे तो ये चाहिए किसी कीमत पे भी चाहिए। ये हमारे यहां हमारे पूरी दुनिया के अंदर बच्चों को जब अधूरी चीज सिखाई जाती है नतीजे ये निकलते हैं, वो मीडिया को देखकर अपने जहनों के अंदर ऐसी तस्वीर बनाते हैं। अच्छा सिर्फ बच्चे नहीं, यहां बहुत सारे बुजुर्ग बैठे हैं, बुजुर्ग को कैसे बहुत सारे ऐसे मसाइल नजर आते हैं कि उनके जहन में चल रही थी कोई बात, उनके जहन में चल रहा था कोई खाका, उन्होंने अपनी जिंदगी कोई महबूबी देखी, उनके जिंदगी में कोई मसला था, अब वो जिंदगी भर उसी में नहीं मिला नहीं मिला नहीं मिला नहीं मिला, जिंदगी गुजर गई, बच्चे भी बड़े हो गए, सब कुछ हो गया, मिला तो नहीं था, अगर जहन में कोई फंसा हुआ है तो जिंदगी ना खुद अपनी ढंग से गुजारेगा ना दूसरे को देगा, और यही मसाइल मुसलसल वास्ते के अंदर नजर आते हैं। औलाद पहले माँ बाप को नहीं चीजें देती, फिर अपनी बीवी को नहीं चीजें देती, फिर अपनी औलाद के लिए काम करती, औलाद के अंदर लड़का और लड़की दोनों की बात कर रहा हूं, स्पाउस की बात कर रहा हूं, क्योंकि लड़की की तरबियत भी ऐसी हुई है तो वो अपने शौक को नहीं जीने देगी, उसके जहन में जो खाका बना हुआ है, जो जिंदगी का खाका, जो दीन का खाका, जो जिम्मेदारियों का खाका बना हुआ है, अगर वो क्लियर नहीं है वो हमेशा परेशान रहेगी, परेशान करती भी रहेगी। बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुछ चीजें मैं आपके सामने मुसलसल हकायक के तौर पर पेश करना चाहूँ, तो एक के बारे में शुरू में भी कहा था कि एक बार एक चीज मैं आपके सामने डिस्कस करना चाहूँ, बात बढ़ी आगे जहन का अल्फशार, जो मैंने अपना माइंडसेट सही नहीं किया तो नतीजा मुसलसल खराब। अब आप कहें भाई तलाकें बढ़ गई हैं तो किस चीज का कसूर है, माँ बाप की इज्जत खत्म हो गई तो किस चीज का कसूर है,
फौरन से किसी एक को ब्लेम कर दिया जाता है। तलाक पड़ गई है, लड़कियां खराब, कुछ लोग कहेंगे भी लड़कियां खराब हो गई, विवाह खराब हो गया, कुछ लोग जो लड़की वाले होंगे वो कहेंगे लड़कों के दिमाग आसमान पे पहुंचे, लड़कों के दिमाग खराब हो गए, मसला दोनों जगह पे। अच्छा ये चीज चले, आप कहते हैं कि चले नौजवानों का मसला था, एक्सप्रेस का मसला था, बच्चों का मसला था, मसला यहां पर होता तो समझ में आती बात, अगर किसी और तरीके से सोचते बात और भी है। और वो बात ये है कि हुजूर कहते हैं औलाद बात नहीं मानती, औलाद कहती है हुजूर की बात समझ में नहीं आती, तो मसला तो दोनों जगह पर, अब मैं किसकी बात मानू, अब मैं किसकी सुनू, और कौन सी ऐसी चीज सही। हुजूर हमेशा ये कहेगा भाई इस्लाम ने माँ बाप को बड़ी अहमियत दी, हर एक बुजुर्ग को, हर एक बाप को, जिसके चाहे छोटा बच्चा सुनने में बड़ा मजा आता है कि माँ बाप को बड़ी अहमियत दी, माँ का बड़ा रिस्पेक्ट और एहतराम करार दिया, कि ईंधन करार दिया है, उसी की बात हम बात ही शुरू की कि माँ बाप की इज्जत और एहतराम। लेकिन माँ बाप की कुछ जिम्मेदारियां भी तो है, जिम्मेदारियां भी है या नहीं है, यही जहां पर इन जिम्मेदारियों की बात आती है तो फिर इंसान कॉम्प्रोमाइज करने पे आ जाता है, हमारे हालात ठीक नहीं थे, हमारा फलाना था, हमारे तो जॉइंट फैमिली सिस्टम था, हमारे चाचा मामा साथ थे, हमारा साला साथ था, हमारे फलाना साथ थे, हमारा ये था, हमारा वो था, हमारे पास जॉब अच्छी नहीं थी, हो गया ना, होने में मसला नहीं है, दुनिया की जिंदगी सबके साथ होगा, लेकिन इस होने के बाद आप इस बात को एक्सेप्ट क्यों करें कि ये हुआ है जिंदगी के अंदर। किसी ने बहुत अच्छी मिसाल दी, मिसाल बहुत खूबसूरत और आसान, आप दुनिया को बदल नहीं सकते, कवानी को नहीं बदल सकते, आपको फितरत सीख कर दीन पर अमल करना, आप अपने आप बिहेवियर को चेंज कर सकते हैं, दुनिया को नहीं बदल सकते। मिसाल किसी ने दी, क्या चूहे बिल्ली का जो मुहावरा इस्तेमाल किया था, बिल्ली ने चूहे को खाना, फितरत है उसमें, आप बोलेंगे फला मिसाल बिल्ली को रोका कैसे जाए, बिल्ली को रोका जाए, बिल्ली की फितरत है बिल्ली चूहे के पीछे भागेगी, आप ये देखिए कि चूहे को सेफ कैसे किया जाए, आप ये देखिए कि फला मिसाल के तौर पर इस कैफियत से आप कैसे बच सकते हैं, इस सिचुएशन को इस एग्जॉस्टन तक पहुंचने से पहले आप कैसे टैकल कर सकते हैं, ये सवाल है। आप मिसाल के तौर पर आप देख रहे हैं कि अगर मिसाल के तौर पर दो चीजें मुझे खास तौर पर जिक्र करनी है, मैंने एक हदीस का जुमला ऐसा भी पढ़ा कि खुदा ऐसे वालिदैन पर लानत करे, क्यों, इसलिए कि वो बाइस बनते हैं कि औलाद आप बने, इतना जिद करते हैं अपनी औलाद को, इतना जिद करते हैं अपनी औलाद को, कि औलाद औलाद का भी एक टेम्परामेंट है, एक बर्दाश्त है, और इसकी बर्दाश्त आप कैसे करती है, कोई काम का इसकी बर्दाश्त मिसाल के तौर पर आप कहें कोई भी पॉइंट ऑफ लेवल यहां तक बर्दाश्त इसकी बहुत कम है, माना तो आपने तरबियत अच्छी नहीं होती, बर्दाश्त भी ज्यादा होती, क्यों अच्छा नहीं पाता, उस वक्त तो बड़ा जोश था, तो हम तो मॉडर्न स्कूल में भेजेंगे, हम तो फला स्कूल में भेजेंगे, हम तो फला करेंगे, हम ये नहीं करेगा तो ये कर देंगे, और वो नहीं करेगा तो वो कर देंगे, तो तरबियत आपने जैसी की है तो होगा कैसी ले ली ना, आपने इसको शॉर्ट टेम्पर बनाया है, शुरू में ही बच्चे का ख्याल नहीं रखा, उसकी तरबियत गैरों के हाथ में दे दी, तो गैरों ने जैसा पाल के दिया आप बर्दाश्त करें, तो बात रिवायत इस तरह से भी कहती है कि बात है सिर्फ वन साइडेड ये ना करें कि हम खुश हैं, हम वालिदैन हैं, हम बुजुर्ग हैं, तो हमारी इज्जत ही हो, और हमें ना दुनिया पूछे ना खुदा पूछे, जहन में बात यही होती है कि हमें दुनिया भी ना पूछे खुदा भी ना पूछे, ऐसे
सी बात है, बच्चा कहीं ना कहीं तो जाएगा ना। दूसरी बात, ये जो कैफियत है ये चलती है नस्लों में, बाद जगहों पे ऐसी मिसालें दिखती है, नहीं पता, खुदा हर एक को महफूज रखे, लेकिन बाद लोग तजुर्बाती बुनियाद पर, मैं रिवायत की बात नहीं कर रहा, तजुर्बाती बुनियाद पर बाद लोग कहते हैं कि अगर ये औलाद के आख का सिलसिला चलता है ना, जिसने अपने माँ बाप के साथ अच्छा नहीं किया ना, उसकी औलाद भी उसको सही रिस्पॉन्ड नहीं करती। जिसने अपने बाप के साथ बुरा किया वो अपनी औलाद का यह हर देख लेगा, स्पेसिफिकली नहीं, लेकिन बात रवायत दीगर चीजें बयान करती हैं कि जैसा तुम करोगे वैसा तुम्हारे साथ होगा, ये रवायत तो है। तो अब मामला यह है कि ये सब चीजें, फिर दोबारा मैं तीसरी मरतबा आपको उस पुराने पॉइंट पे ला रहा हूँ, शुरू कहां से हुई, अगर मेरी जिंदगी, मैंने सोच यही रखी है कि मेरे जिंदगी दुनिया की बातें गुजारनी है, तो फिर आप बुढ़ापे में आके चार बंदे से सुन ली, रोजाना मस्जिद जाने का 3-4 साल से आदि हो गया, और अब मुझे अकल आ रही है कि नहीं हम तो उनको सीधा होना चाहिए था, आपको हमको बिना के तौर पर दीदार बनना चाहिए था, अब तो हमको नमदशक पढ़नी चाहिए थी, अब तो आपको नहीं अच्छे से सच्ची अच्छी बातें बोलनी चाहिए थी। आप कितने साल में सीखे, फर्स्ट मिसाल देना, कोई इंसान 50 साल में सीखा, 60 साल में सीखा, किसी को 65 साल का पता लगेगा। आपको दीन और ये दीन की बात का समझ में आना चाहिए, आपने नहीं सुना था कभी, कैमरा तारी ख्याल रखनी चाहिए, सच बोलना चाहिए, किसी को धोखा नहीं देना चाहिए, किसी की इज्जत से नहीं खेलना चाहिए, किसी के बाजार को नमस्को नहीं माना चाहिए, किसी की रिश्वत नहीं कर, जिंदगी भर सुनते रहे, लेकिन जब कर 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 करके थक गए या उसके नतीजे भुगत के थक गए, तो अब अकल आती है कि हमें भी नहीं करना चाहिए था। बात यह है कि यही दुनिया है, पलट पलट कर खुदा दिखाता है। मिसाल के तौर पर अपना जहन ये बना रहा कि मैं 65 साल का 70 साल का हो गया, मुझे अकल आ रही है कि मुझे करना चाहिए, तो मैं बच्चे को समझा सकता हूँ, बता सकता हूँ, लेकिन उस दरख्त को कि जिसे मैंने 40 साल तक गलत तरीके से और गलत चीज का बीज बो के बड़ा किया है, मैं ये तो नहीं कर सकता कि नींद का दरख्त होगा और मैं उसके बाद लठ लेके शुरू हो जाऊँ, आम निकलता क्यों नहीं निकलेगा। आपने दरख्त 40 साल जो पाला है तो नीम का पाला है, तो कड़वे पत्ते निकलेंगे, अब उसके अंदर से मीठा आम नहीं निकलेगा, ना मीठा सेब निकलेगा, ना कोई और चीज निकलेगी। आपके लिए जो आपने किया है वो वाजे होना चाहिए। दूसरी बात, अब सवाल दूसरे, हमारे पास ऐसे मुआशरे के अफराद नजर आते हैं कि जिन्होंने अपनी जिंदगी का मतमय नजर इब्तदा से यही बनाया कि मुझे दीन के मुताबिक फैसला करना है, सही तो सही, गलत तो गलत, सही है तो क्या करें, नुकसान हो रहा हो सही है, नुकसान खा रहा, गलत है तो गलत है, चाहे फिर कितना फायदा होगा छोड़ क्या आ जाएंगे, सही सही गलत गलत। अगर आखिरत सोचे चल रहा, अगर ये आखिरत सोचे चल रहा है और तो दूसरा बंदा दी दी दुनिया सोचे चल रहा है, तो बच्चे को जब पाल रहा होगा तो वो कहां कहां कॉम्प्रोमाइज करवाएगा, छोटे छोटे आठाने के रबड़, चाराने के रबड़, आज से 10-20 साल पहले चले जाइए, यही था जिसने तरबियत इस तरह से की, बेटा चाराने का रबड़ हो या आठाने का रबड़, दूसरे का है तो दूसरे का तुमको इजाजत नहीं है, आपने कब का ध्यान रखना, गलत है वो गलत है, तुमने अगर मुझसे गलत बात बोली है तो तुमको गलत नहीं बोलना चाहिए, तुम्हारी जिम्मेदारी है कि अपनी जुबान को लगा, मैंने उसको 30 साल पहले काम नहीं किया तो आज मैं वही खेती काटूंगा जो आगे जाकर हूं, क्यों, इसलिए कि उस वक्त मेरे जहन में बहुत सवाल था कि मुझे तो बस पैसा कमाना है, मेरे खानदान बड़ा गरीब खानदान है, मेरा तो खानदान ऐसा है, मेरा तो ये है, मेरा तो फला, मेरे पूरे खानदान के पास पैसा नहीं है, सब गरीब का मजाक उड़ाते हैं, फला करते नहीं करते। ये जो चीज हमने उस वक्त अपने जहनों में बैठा बैठा कर औलाद पाली तो नतीजे ऐसे निकलेगा। अब इसका जो बदलाव आएगा, तब्दीली आएगी, वो एक सेकंड में नहीं आ जाएगा। आपको हो सकता है बहुत सारे सबक लेने के बाद आपसे बोला कि मिसाल जनरेट, मिसाल दे रहा कि किसी को अकल आती है तो वो इस मिसाल कई धोखे खाने के बाद, अपने जिस्म की कई कमजोरियां देखने के बाद, अपनी दुनिया में कई नुकसान करने के बाद,
अब अकल आएंगे ये है मैं जितना भी मिसाल के तौर पर रगड़ लूं अपने जिस्म को अपनी जान को अपने तमाम चीजों को खुदा ने जितना लिखा था वो मिल रहा वो उतना ही मिलेगा बार मोहम्मद वाले मोहम्मद मैं मिसाल के तौर पर अपने आप को उस वक्त और आज जब मैं रिलैक्स करके बैठूंगा तो उसकी तरबियत में फर्क होगा जिसने दुनिया सोच के तरबियत की थी उसकी तरबियत में यकीनन फर्क होगा जिसने आखिरत सोच के तरबियत की बात बात हो गई तीसरी चीज जो मैं आप कह रहा था कि आप दाखिल करें ना करें बस लोग दीन का नाम लेकर दीन को गलत तरीके से इंप्लीमेंट करने की कोशिश करते आखिरत सोचें लेकिन आखिरत सोचने का मतलब दूसरे के हुकूक की पामाली नहीं है आखिरत सोचना जिम्मेदारी अपनी भी सोचें दूसरे की भी सोचें हर इंसान पहले अपना वफा देखता है अपना फायदा देखता है सोचें इंसान आखिरत का अपना फायदा देखे लेकिन पूरा देखे आखिरी एक आंख बंद करके एक आंख से ना देखे एक आंख बंद करने का मतलब क्या यानी जहां मेरे बेनिफिट्स टकरा रहे हैं जहां मेरा फायदा टकरा रहा है वहां पे दूसरे को सारा दीन सारा सब कुछ उनको सारी चीज याद आई है अब वो चाहे दौजा का मामला हो चाहे बहू का मामला हो चाहे बेटी का मामला हो चाहे माँ का मामला हो चाहे वालिदैन और औलाद का मामला हो चाहे भाई बहनों का मेरा सबके मामला हो या जो भी मामला हो सारा दीन उस वक्त याद आता है जब अपना फायदा सामने नजर आ रहा है दूसरे तुमको नहीं पता कितनी मिसाल के तौर पर वो सारा दिन अपने मोबाइल के लिए अच्छा जब वो दूसरे का फायदा हो रहा था अपने जेब से पैसा निकल रहा था हाँ उसका था अरे तुमको पता नहीं हम बड़े हैं घर के हम तो बुजुर्ग हैं घर के बड़े बच्चों के साथ बड़े मिसाल के तौर पर खानदान बुजुर्गों के साथ मिसाल के तौर पर बीवी शौहर के साथ शौहर बीवी के इसका ये उसका फिर हमें सारे रिश्ते याद आते हैं यानी हमने क्या किया अपना हक हाँ मांगने के लिए हम एक हाथ बंद कर लिया सामने वाले को शरीयत के सबक से कहा शरीयत नहीं कहा शरीयत नहीं कहा अब कहा नहीं कहा वो तो इंसान का अपना इंटरप्रिटेशन वो इंसान जो पेश कर रहा होता है उस कैटेगरी की बात कर रहा बास मामला जैसे हैं जहां पर इंसान के अपने मामला आते हैं वहां पे अपमान देते हैं कि इज्जत और तौकीर के मामला आते हैं कि साथ देने के मामला आते हैं कि खिदमत के मामला आते हैं हमारे माशरे के बहुत सारे ऐसे नॉर्म्स बने हुए हैं बहुत सारी ऐसी चीजें बनी हुई कि जिसमें कोई दूसरा साथ देने को तैयार ही नहीं होता अब वालदैन के मिसाल के तौर पर वो किसी छोटी औलाद के साथ ही होंगे क्योंकि बड़ी औलाद का हक खत्म हो गया उसकी जिम्मेदारियां खत्म हो गई बड़े भाई बहनों का कोई ताल्लुक खत्म हो गया कहते वो तो आजाद ही रहेंगे वो तो मिसाल के तौर पर जैसे चाहने की जिंदगी गुजारेंगे वालदैन की जिम्मेदारी जो है वो छोटी औलाद की होगी या बेटी की होगी या मिसाल के तौर पर बेटे की होगी कि हमारे माशरे ने बनाया ना ट्रेंड जो कर रहा है वो तो बड़े सुकून से कर रहा है उसे जो सवाब और अजर मिल रहा है वो तो सुकून से चल रहा है बात यह है कि आपने एक चीज को सामने वाले की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनाकर जो उसके साथ इस्तेमाल किया या उसके साथ मिसाल के तौर पर आपने ऐसा बर्ताव किया ये चीजें वो है कि जो एक दूसरे के साथ रेप्लिकेट करती हैं एक दूसरे के साथ असर रखती हैं और बहुत सारे मामला हैं फर्स्ट लगे ससुराल वालों के साथ ताल्लुकात के अंदर एक इंसान के अपने मिसाल के तौर पे नॉर्म्स बने में पर फलाक का गेर देगा फलाक साथ गेर देगा फलाक साथ गेर क्यों नहीं इंसान भी क्यों दूसरा बास हमारे मुहावरा कि जिनको हम कहते हैं भाई मजाक का खेल बास मिसाल के तौर पे कहते हैं लतीफे बने गए हम इन लतीफों ने हमारी वाकई जिंदगी तबाह की हमने बच्चों की तरबियत और लतीफे और फनी वीडियोस के जरिए से आप बच्चों को वो चीजें सिखा समझा सुना दी हैं बाजुकत दिखा दी हैं कि अब ये जो जिस जहन के साथ पल पढ़ के आगे बढ़ रहा है और बड़ा होगा तो ये अपने दूसरों के साथ क्या करने वाला मामला इस तरीके से खराब होते हैं मैंने शुरू में कहा था कि मैं इस मौजू को सिर्फ खोलूंगा ताकि इस डायमेंशन को वाजे कर सकूं कि खानदानी निजाम के अंदर एक फैमिली लाइफ के अंदर मसलफ यानी बातों का शायद आप लोगों के जहन का आया फैमिली लाइफ यानी शौहर बीवी की बात करेंगे वहां सिर्फ शौहर बीवी की नहीं
ये तो एक बुनियाद है, एक हिस्सा है कि जहाँ से खाना का आगाज होता है। लेकिन बच्चा पैदा होता है, अपने माँ बाप का घर देखता है, भाई बहनों के साथ जिंदगी गुजारता है, बाद में अपनी जिंदगी को शुरू करता है। ये पूरा सिस्टम ऑफ लाइफ है जो शरीयत ने करार दिया है, और इन तमाम चीजों में बड़ी बारीकी के साथ पर निगाह डालने की जिम्मेदारियां लगाई है कि जरा सी कोताही इंसान को इस दुनिया में भी नुकसान पहुंचाती है और आखिर में भी नुकसान पहुंचाती है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।